ये है KDDV की वीडियो। तो इस चैनल को करें सब्सक्राइब और दबाएं बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को, ताकि आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जब मैं YouTube पे नई वीडियो डालूं। हेलो गाइस, वेलकम टू ऑल न्यू फ्रेश एपिसोड वीडियो ऑफ क्षितिज द्विवेदी डिफरेंट वीडियोस। और आज के इस वीडियो में करते हैं बात थोड़ी सी अलग, थोड़ी सी डिफरेंट। तो मेरा नाम है क्षितिज द्विवेदी और मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो बताने जा रहा हूँ एयर हॉर्न्स के बारे में, किस किस चीज में लगा रहता है और कैसे ये वर्क करता है। बिकॉज इसका जो साउंड रहता है बहुत अनप्लीजेंट रहता है। हम कभी अपना काम कर रहे हैं, अपना वर्क कर रहे हैं, तो अचानक से एक अजीब सी आवाज आती है। ट्रक, ट्रेन या शिप्स में जो बड़े बड़े डॉक यार्ड्स में होती हैं उनमें बहुत तेज आवाज आती है जो हमको बिल्कुल प्लेजेंट नहीं वो साउंड करती है। तो अगर हम बात करें तो ये एक रूल है, क्योंकि बड़े व्हीकल अगर जितने बड़े होते हैं उनको उतना ऑब्स्टिकल हटाने की ज़रूरत पड़ती है ताकि वो इंस्टेंट एक्शन से उसके ऑब्स्टिकल हट जाएं। कोई वहाँ पे जानवर खड़ा है, कोई इंसान खड़ा है, कोई गाड़ी खड़ी है, ताकि वो इंस्टेंटली अनप्लीजेंटली वो नॉइज सुन करके वो इंस्टेंट वहाँ से हट जाए ताकि एक्सीडेंट होने से बच जाए। ठीक है, अब अगर हम बात करें तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। बहुत फ्रीक्वेंसी हाई रहती है, लो पिच रहती है, बहुत अनइवन सा साउंड निकलता है। अब यहाँ पे अगर हम वर्किंग की बात करें तो यहाँ पे एक बेसिकली एक ट्रम्पेट होता है जो कि एक एयर चैम्बर से जुड़ा होता है, जिसमें एक सोर्स रहता है जिसे हम एयर कंप्रेसर कहते हैं, जिससे जो एयर रहती है वो कंप्रेस होकर के एक इनलेट पाइप से अंदर जाता है एक नैरो ओपनिंग में, जो कि डायफ्राम लगा रहता है। उस ट्रम्पेट के थ्रॉट में एक डायफ्राम लगा रहता है, उसके पीछे नैरो ओपनिंग रहती है। वहाँ से वो जो कंप्रेस्ड एयर रहती है उस डायफ्राम को वाइब्रेट कराता है और उसको मेक करता है एक साउंड वेव्स को जनरेट करने के लिए। ये इससे साउंड वेव्स जनरेट हो जाती है जब वो वाइब्रेट होता है। अब यहाँ पे ट्रम्पेट का काम रहता है उस साउंड वेव्स को एनहांस करके और आउटपुट दे करके बहुत अनप्लीजेंट सा नॉइज पैदा करना। ठीक है, अब अगर हम शिप्स में बात करें तो यहाँ पे कोई भी डायफ्राम वगैरह नहीं रहता है। यहाँ पे सिर्फ बेसिकली एक क्लोज सिलेंड्रिकल आइसोलेटेड चैम्बर रहता है जहाँ से एक नाइफ टाइप की ओपनिंग रहती है, वहां से साउंड निकलता है जो कि एज अ विसल काम करता है। अगर हम ट्रक्स की बात करें तो जो कैबिन रहता है या हमारा कैब रहता है जिसमें ड्राइवर बैठ के ट्रक चलाता है, वहाँ पे एक ऊपर जो है कॉर्ड लगी रहती है उसकी सीलिंग पे, वो ड्राइवर उसको खींचता है और उससे क्या होती है वॉल्व ओपन हो जाती है, जिससे क्या होता है डिफरेंट टाइप की एयर जो है वो सप्लाई होने लग जाती है एयर ब्रेक सिस्टम के थ्रू, क्योंकि ट्रक्स वगैरह में तो एयर ब्रेक रहते ही हैं। उस एयर ब्रेक से कंप्रेस्ड एयर जो है वो एयर हॉर्न के लिए यूज होती है। उसके बाद जब वो वॉल्व खोल देता है वो कॉर्ड खींच के, तो वो एयर जो है कंप्रेसर में जाती है, कंप्रेस होके फिर वापस से वो डायफ्राम में जाके पूरा प्रोसेस रिपीट करती है। ठीक है, अगर हम बात करें कि एयर हॉर्न जो है एयर ब्रेक से रिलेशन में थोड़ा सा डिफरेंट रहता है। ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंट रहता है क्योंकि उसका काम रहता है व्हीकल को रोकना और एयर ब्रेक का काम करना है इंस्टेंट एक्शन पे नॉइज प्रोड्यूस कर देना। तो एट लास्ट में कंक्लूड करना चाहूँगा क्या प्रोसेस होता है। एक टिपिकल हमने हॉर्न लिया जिसमें एक ट्रम्पेट रहता है जो एक एयर सिलेंडर चैम्बर से जुड़ा रहता है, जिसमें सोर्स होता है जिसको हम एयर कंप्रेसर कहते हैं, उसमें एयर जाती है और कंप्रेस होके वो इनलेट पाइप में जाती है या इनलेट वॉल में जाती है और वो जाकर के डायफ्राम के पीछे उसे वाइब्रेट कराती है, जिससे लाउड नॉइज प्रोड्यूस होता है और ट्रम्पेट से वो एनहांस होके एयर में आता है, एटमॉस्फेयर में आता है। ठीक है, तो ये एक टिपिकल सा एयर हॉर्न का वर्किंग है। ये मैंने बिल्कुल सिंपल भाषा में आप लोगों को समझाया है, बिकॉज अगर मैं एक एक कंपोनेंट की तरफ जाऊंगा तो वो आप लोगों के लिए मतलब समझ में आने वाली चीज़ नहीं होगी, बिकॉज बहुत अनप्लीजेंट सा नॉइज़ होता है। और बहुत सारे लोगों ने मुझे ये वीडियो बनाने को कहा था क्योंकि मेरा चैनल पूरा ऑटोमोबाइल्स पे है और मोबाइल टेक्नोलॉजी पे है, इसलिए ये मुझे बहुत लोगों ने बनाने को वीडियो कहा था कि एयर हॉर्न इतने अनप्लीजेंट से साउंड क्यों करते हैं। बिकॉज डिफरेंट टाइप की एयर कंप्रेस होकर जब जाती है वो और वहाँ पे उसको वाइब्रेट कराती है तो पल्स जनरेट होती है जो एज अ कांस्टेंट नहीं होता है, इसलिए वो अलग अलग टाइप की डिफरेंट आवाज़ मिलके एक ऐसी आवाज़ मिलती है हमको जो कि बहुत ज़्यादा अनप्लीजेंट टाइप की हमको साउंड करती है। तो
बस इस वीडियो के लिए बस इतना ही। लेके आऊँगा आपके लिए जल्द से जल्द एक नई वीडियो अपने इस चैनल पे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो करिएगा लाइक, करिएगा शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और दबा दीजिएगा बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को, ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आपका कोई सुझाव हो तो उसे ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, ताकि मैं अपने वीडियो को और एनहांस करके अच्छे से इम्प्रूव करके ले आऊँ अगली वीडियो में, और क्वालिटी भी काफ़ी कुछ अलग कर लूँ। ठीक है, तो आई होप टू सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए